أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العظيم آمنت بما أنزل الله من كتاب قرآن پاک کا پہلا پارا دوسرے نمبر کی سورت شریفہ سورة البقرہ اور اس کے 13ویں رکوع میں آیت نمبر 109, 110, 111 اور 112 چار آیتیں اس وقت آپ کو پڑھ کر سنائی گئی ہیں سب سے پہلے ان آیات بینات کا ترجمہ ہماری اور آپ کی زبان میں ارشاد فرمایا کیا تم چاہتے ہو کہ تم سوال کرو اپنے رسول سے جیسے سوال کیے گئے تھے جناب موسیٰ علیہ السلام سے اس سے پہلے اور جو کوئی بدل دے ایمان کو کفر سے پھر تحقیق وہ گمراہ ہو گیا بھٹک گیا سیدھے راستے سے چاہتے ہیں بہت سے اہل کتاب کہ کاش وہ تمہیں لوٹا دیں تمہارے ایمان کے بعد کفر میں ان کے دل کے حسد کی وجہ سے بعد اس کے کہ ان پر حق واضح ہو چکا ہے پھر معاف کرو انہیں اور درگزر کرو ان سے یہاں تک کہ لے آئے اللہ اپنا حکم اب بے شک اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے اور قائم کرو نماز اور ادا کرتے رہو زکوٰۃ یا دیتے رہو زکوٰۃ اور جو کچھ تم بھیجو گے اپنے آپ کے لیے آگے کوئی بھلائی تم پاؤ گے اسے اللہ کے پاس اب بے شک اللہ اس سے جو کچھ تم عمل کر رہے ہو اسے دیکھ رہا ہے وہ یہ بھی کہتے ہیں یا انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہرگز کوئی داخل نہ ہو سکے گا جنت میں مگر صرف وہ جو یہودی ہو یا نصرانی ہو یہ ان کی آرزوئیں ہیں آپ فرمائیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے آؤ تمہاری دلیل اگر تم سچے ہو کیوں نہیں جس کسی نے جھکا دیا اپنا چہرہ اللہ کے آگے اور وہ ہو نیکیوں کا کرنے والا پھر اس کے لیے اجر ہے اس کا اس کے رب کے پاس اور یہی لوگ ہیں کہ نہ ان پر کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے ان آیات بینات میں بھی جو مضمون رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے اس میں پہلی آیت کہ شان نزول میں مفسرین نے یہ لکھا کہ یہود چونکہ سوال در سوال کے عادی تھے اور پچھلے قرآن پاک کے اس حصے میں جہاں رب تعالیٰ نے انہیں ایک ذبیحہ پیش کرنے کا حکم فرمایا تھا تو بجائے اس کے کہ وہ سیدھا سادھا ایک ذبیحہ پیش کر دیتے انہوں نے اس میں سوال در سوال کیا
और जितने जितने उन्होंने सवाल किए उतना ज़्यादा वो मसला उनके लिए पेचीदा होता गया। अब उनकी आदत ही सवाल करने की थी। और एक बात नफ्सियाती तौर पर ख्याल रखिए कि जिस आदमी को अमल का शौक़ हो उसको बुनियादी बातें मालूम हो जाए वो उस पर अमल शुरू कर देता है, लेकिन जिसको अमल से गुरेज करना है, अपने आप को अमल से बचाना है, वो सवाल दर सवाल करके इसकी कोशिश करता है कि मेरे मुसलसल सवालात के जवाब में एक मरतबा ये कह दिया, अच्छा ठीक है तुझे नहीं करना है मत कर। ये असल नफ्सियाती नुक्ता होता है। तो वो जैसे ख़ुद सवाल करने के आदी थे, उनके सवालों में एक कितना ख़तरनाक सवाल था जब उन्होंने अपने पैगंबर से कहा कि नरल्लाह जहरतन, कि हम तो बस उस वक्त ईमान लाएंगे कि हमको आप खुल्लम खुल्ला अल्लाह की ज़्यारत करवा दीजिए। तो कितनी जसारत है ये। तो चूँकि वो उनकी ये आदत थी इसलिए वो, और ज़ाहिर है कि ये मदीना तैयबा का माशरा है, इसके पहले भी आपने खादी आपके खादिम ने अर्ज़ किया है कि मदीना तैयबा का माशरा जो था वहाँ तो अहले ईमान है माशाल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत व सियादत में, और दूसरे दो अहले किताब गिरोह भी यहाँ पर उनके साथ साथ आबाद हैं, उनमें यहूद भी हैं और नसारा भी हैं, यानी बिल्कुल मिला जुला माशरा। तो ये यहूद अपने आदत के मुताबिक, उनको सवाल दर सवाल करने की आदत थी, तो वो अहले ईमान को भी इस बात पर उकसाते थे कि तुम अपने नबी से ये पूछो ना, ये पूछो, ये पूछो, ये पूछो। इस पर रब ताला ने अहले ईमान को मुतनब्बा फरमाया, मैं अम तुरीदून अन तसअलू रसूलकुम कमा सुइला मूसा मिन कबल। अहले ईमान, क्या तुम ये चाहते हो कि तुम उस तरह अपने नबी से सवाल करो जैसे इसके पहले सवाल किया गया जनाब मूसा से। उन्होंने सवाल दर सवाल के बाद अपने लिए कोई राह हिदायत तजवीज़ कर ली हो, उस पर अमल पैरा हो गए हों, ऐसा नहीं है, बल्कि उनकी तारीख ये बताती है कि वो अपने इस आदत की वजह से अल्लाह के रहमत के मुकाबले में अल्लाह की लानत और उसकी नाराज़गी के शिकार हुए। तो अहले ईमान से फरमाया कि क्या तुम ऐसा चाहते हो, ऐसा बनना चाहते हो। वमन यतबद्दलिल कुफ्र बिल ईमान फ़क़द ज़ल्ला सवा सबील, ये उनकी आदत है। उन्होंने जैसे मैंने इसके पहले अर्ज़ किया कि उनका यह कहना कि हमें अल्लाह को दिखा दो, या फरिश्ते हमारे सामने आ जाएँ, या अल्लाह ये बात फरमा दे कि तौरात को मैंने नाजिल किया है, ये इस तरह के सवाल फरमाया। वमन यतबद्दलिल कुफ्र बिल ईमान, ये उनके जो सवालात हैं, उनकी जो आदत है, ये ऐसी आदत है गोया कोई अपने ईमान को कुफ्र से बदल दे। ईमान जो है वो मानने का नाम है, ईमान जो है वो सर तस्लीम खम कर देने का नाम है, ईमान जो है वो अपने रब के अहकाम को बेचूनो चरा तस्लीम कर लेने का नाम है। उसमें क़ीलो क़ाल, मैंने इसके पहले भी आपसे अर्ज़ किया कि अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन कि अल्लाह ने ऐसी सिफत रखी थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बात इरशाद फरमाते वो उस पर फौरन अमल करते। सवाल दर सवाल की अगर उनकी आदत माज़ल्ला होती तो आज हमारे पास इस्लामी जो तालीमात है उसका ज़खीरा जो होता वो आज जो है उसके मुकाबले में यानी कितना होता। इसलिए ये ख्याल रहे कि अल्लाह की किताब आई और उसकी तशरीहात में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ इरशाद फरमाया हज़रत सहाबा पूरे मतानत और संजीदगी के साथ उस पर अमल करने में लग गए। अब उसके बाद के लोगों के लिए जो हमारे जैसे अनपढ़ लोग, हमारे जैसे कम इल्म लोग जब आने वाले थे उसके लिए उलमा ने फिर इतनी सारी तशरीहात की जो हमारे पास आज इल्म फ़िक्ह के नाम पर किताबों का ख़ज़ाना जो है वो ये सारी बाद की चीज़ें हैं, इसलिए कि बाद में जो आने वाले थे उनकी ज़रूरत उसके मुकाबले में ज़्यादा मालूम करने की थी। अगर उतने उन खतूत पर इनको अमल करने के लिए कहा जाता तो इनके लिए मुश्किल होता। इसलिए हमारे उलमा ने अहलुल्लाह ने बाद में खिदमात की और जिसकी वजह से हमारे पास आज ये पूरा ज़खीरा मौजूद है और जो ऐन हमारी ज़रूरत की चीज़ है। जिन लोगों ने हमारे लिए मेहनतें की हैं अल्लाह ताला उनको जज़ाए खैर दे, उनकी कब्रों को अल्लाह ताला नूर से भर दे। अब अगली आयत में रब ताला ने इरशाद फरमाया वद्द कसीरुम मिन अहलिल किताब लव यरुद्दूनकुम मिन बाद ईमानकुम कुफ्फारा,
बहुत से अहले किताब जब यहाँ अहले किताब कुरान फरमाता है तो जाहिर है कि इससे मुराद वो दो अहले किताब गिरोह हैं जिनको इनके पहले किताबें दी गई हैं, यहूद और नसारा। एक जो है वो तौरात के अमीन हैं और दूसरे जो है इंजील के अमीन हैं। फरमाया वद्द कसीरुम मिन अहलिल किताब, अहले किताब में से एक बड़ी कसीर तादाद ऐसी है उन लोगों की कि लव यरुद्दूनकुम मिन बाद ईमानकुम कुफ्फारा, वो ये चाहते हैं कि काश कोई उनकी ऐसी हिकमत अमली कामयाब हो जाए कि तुमको तुम्हारे ईमान के बाद वह कुफ्र में लौटाते। फरमाया हसदम मिन इंद अनफसहिम मिन बाद मा तबय्यन लहुमुल हक। दो चीज़ें फरमाईं, पहली बात तो ये जो इनकी ख्वाहिश है कि तुम ईमान लाए बाद फिर कुफ्र की वादियों में लौट जाओ, माज़ल्ला सुम्मा माज़ल्ला, ये इनके हसद की वजह से, इनकी जलन की वजह से है। और उसके बाद दूसरी बात ये फरमाई कि ऐसा भी नहीं है कि उन्हें कोई इल्तबास हो गया है, जिसको हम कन्फ्यूज कहते हैं, उनको हक और बातिल में अभी कोई फ़र्क है, हक क्या है बातिल क्या है कोई शक शुबा, ऐसा नहीं। फरमाया ये आगे रब तआला ने फरमाया मिन बाद मा तबय्यन लहुमुल हक, उन पर हक खुल चुका है, हक वाज़ह हो चुका है। क्या हक वाज़ह हुआ है? हक ये वाज़ह हुआ है कि अल्लाह ने तुमको इसके पहले एक किताब दी, तुम्हें एक जलीलुल क़द्र पैगंबर की उम्मत में अल्लाह ने पैदा फरमाया, वो जनाब मूसा कलीमुल्लाह हैं। और जिस किताब को रब्बे कायनात ने तुम्हारे हवाले किया उसी किताब में आने वाले रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तफसीली तज़किरा मौजूद है। और तुम्हारी किताब में इस बात का रब्बे कायनात ने तुमसे मिसाक लिया था, अहद लिया था कि जब जब मेरे कोई नबी आएंगे रसूल आएंगे तुमको उन पर ईमान लाना पड़ेगा। और ये आखिरी नबी की तो तफसीलात इतनी वजाहत से तुम्हारी किताब में मौजूद है कि तुम इस तरह उनको पहचानते हो, खुद कुरान के अल्फाज या आरिफून हो कमा या आरिफून अब ना हूँ, ये इस नबी को इस तरह पहचानते हैं, इतनी आसानी से इनको इन्होंने पहचाना है उन अलामात की रोशनी में, उन निशानात की रोशनी में, उन इरशादात की रोशनी में जो इनकी किताब में मौजूद है, जैसे कोई अपने बेटों को पहचानता है। ये अजीब व गरीब तमसील रब ने बयान फरमाई। आप अंदाज़ करें कि लाखों लाख लोगों के दरमियान भी हमारा कोई बच्चा हो, अल्हम्दुलिल्लाह इंसान की फितरत अल्लाह ने ऐसी रखी है कि वो अपने बच्चे को पहचानने में कभी गलती नहीं करता, चाहे हम शक्ल बच्चे कई मौजूद हों लेकिन वो भी अपने बच्चे को बराबर पहचान लेता है। तो रब ने फरमाया यारिफून हूँ कमा यारिफून अब ना हूँ, इस नबी को वो ऐसा पहचानते हैं जैसे वो अपने बेटों को पहचानते हैं, इतना वाज़ह है उन पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात आली। और उसके बाद भी वो उन पर ईमान नहीं ला रहे हैं, एक बात। और दूसरी बात, जिनको अल्लाह ने उन पर ईमान लाने की तौफीक अता फरमाई उनके बारे में उनके दिल में ये हसद है कि काश वो भी ईमान को छोड़कर कुफर की तरफ लौट जाए। तो ये दो बातें वाज़ह हो कि रब ने फरमाया कि जो कुछ इनकी सोच है इनका हसद है, ऐसा नहीं है कि हक और बातिल में इनको किसी किस्म का शक और शुबा है। ये खूब जानते हैं कि हक जो है वो वही है जो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए हैं, इसलिए कि आपकी लाई आपके ऊपर नाजिल की गई किताब और आपका लाया हुआ दीन खुदा ना खास्ता जनाब मूसा कलीमुल्लाह की तकजीब करने वाला नहीं बल्कि उनकी रिसालत की तस्दीक करने वाला है। ठीक उसी तरह जो किताब अल्लाह ने उन पर नाजिल फरमाई उस किताब की तस्दीक करने वाला है। और ये शर्त रखता है अपने मानने वालों के लिए कि जिस तरह तुम इस नबी आखिर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ला रहे हो उसी तरह तुम्हें जनाब मूसा पर भी ईमान लाना ज़रूरी है, जनाब ईसा पर भी ईमान लाना ज़रूरी है। ऐसा साफ सुथरा दीन, या हम ये कह सकें कि एक ऐसा दीन जिसके मानने वाले के लिए जो सारे अम्बिया आला नबी अलैहिस्सलाम पर ईमान लाना ज़रूरी हो, सारी आसमानी किताबों पर ईमान लाना ज़रूरी हो। अब अगर कोई पुराने दीन का मानने वाला है उसको इस दीन पर ईमान लाने में और तस्लीम करने में क्या तरद्दुद हो सकता है? इसलिए यहाँ रब ने इरशाद फरमाया
कि इनके दिल के हसद की वजह से इनकी ये सोच है, वरना हकीकत यह है हक उन पर ज़ाहिर हो चुका है। अब ज़ाहिर है कि जब इनके बारे में मुसलमानों पर ये बात वाजिब हुई कि ये हमको हमारे ईमान की बात कुफ्र में लौटाना चाहते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस शरीफ में इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला ने उस शख्स को ईमान की हलावत अता फरमा ली, ईमान की लज्जत उस शख्स को मिल गई जो ईमान के बाद कुफ्र में लौटना इतना ही नापसंद करता हो जैसे कोई शख्स आग में जाने को नापसंद करता। कोई शख्स चाहेगा कि वो जिंदा आग में चला जाए? हरगिज नहीं। तो एक इंसान जिसको अल्लाह ने ईमान की लज्जत अता फरमाई, आप ज़रा ईमान की लज्जत को देखिए, एक अल्लाह की बारगाह में सजदा रेज होना है, ऐसी इज्जत वाली पेशानी, इतनी मुअज्ज़ज़ पेशानी एक मोमिन को अल्लाह अता फरमाते हैं कि वह अपने रब के आगे झुकती है और उसके सिवा किसी के आगे नहीं झुकती। फिर इसके आमाल जो हैं, इसकी नमाजें कोई देखे, इसकी ज़कात की अदायगी को कोई देखे, इसके हज जैसी इबादत को कोई देखे, इसके हुस्न अखलाक को कोई देखे, इसका इंसानियत के लिए ऐन नफा बख्श होना ये कोई देखे, इसके वजूद की वजह से किसी भी अल्लाह की मखलूक को कोई तकलीफ़ ना पहुँचे, इंसान नहीं कोई दूसरी मखलूक को भी इसकी वजह से कोई तकलीफ़ ना पहुँचे, क्या दीन अल्लाह ने दिया। अब जब अहले ईमान पर यह बात खुली कि इनका इरादा जो है ये ईमान के बाद हमको कुफ्र की तरफ लौटाने का, तो जाहिर है कि दिल में उनके लिए गुस्सा आना फितरी बात थी कि मुझसे ईमान की मेरे ईमान की दौलत पर तू डाका डालना चाहता है। आगे फरमाया फाफ वस्फहुम, माफ़ कर दो इन्हें, अफ़ से काम लो, वस्फहुम और दरगुजर कर दो, हत्ता याती अल्लाह बिअम्री, उनसे कोई बदला नहीं लेना है, उनसे कोई बदले की अमल नहीं करना है, उनका हसद हासिद जो होता है, जलने वाला जो होता है, उसकी सबसे बड़ी सज़ा ये होती है कि वो अपने हसद को सामने वाले पे बयान भी नहीं कर सकता। आप अंदाज़ कीजिए कितनी कुढ़न होती हो कि भाई अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे किसी शख्स से मुझे हसद है, अल्लाह ने इसको ये दौलत क्यों दिया, अल्लाह ने ये इसको इल्म क्यों दिया, अल्लाह ने ये इसको ये इज़्ज़त क्यों दिया, दिल में मेरे हसद है उससे। लेकिन दुनिया में आप कोई ऐसा हासिद देख सकते हैं जो कहे कहे सलाम अलैकुम मुझे आपसे बहुत हसद है? कभी नहीं कहता वो। इसका माना ये कि ये ऐसी कुढ़न है जो आदमी अंदर ही अंदर जल रहा है वो, तो ये तो खुद ही एक सज़ा में है। और दूसरी बात, ये हसद जो है ये शरीयत इस्लामी में इंतहाई नापसंदीदा गुनाह है। क्यों? हसद जो है वो किसी इंसान को अल्लाह ने जो सलाहियतें दी हैं उस पर आपको गोया एतराज़ है। तो ये एतराज़ किस पर हुआ? किसी इंसान की सलाहियतें इसकी ज़ाती होती हैं? नहीं। किसी को मालदार बनाया, अल्लाह का फ़ैसला है। किसी को साहब इल्म बनाया, अल्लाह का फ़ैसला है। किसी को साहब वजाहत और इज़्ज़त बनाया, अल्लाह का फ़ैसला है। तुम उसके साहब इज़्ज़त होने पर एतराज़ नहीं कर रहे हो बल्कि अल्लाह के फ़ैसले पर एतराज़ कर रहे हो। इस वजह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि किसी के दिल में अगर राई के दाने के बराबर भी हसद होगा तो अल्लाह उसको जन्नत की खुशबू से भी महरूम कर दे। जन्नत में दाखला, जन्नत की खुशबू के बारे में हदीस शरीफ में आता है कि वो उसकी जो चार दीवारी बैरूनी चार दीवारी जो जन्नत की है उससे 6 महीने के मसाफत के बराबर फासले तक उसकी खुशबू जाती है। फरमाया उसको जन्नत की खुशबू से भी महरूम कर दिया जाए जो किसी पर हसद करता हो। उसको अल्लाह ने ये क्यों दिया? मैंने आपको बताया कि अल्लाह ने क्यों दिया, ये अगर हमारी सोच है किसी के बारे में तो माज़ल्लाह सुम्मा माज़ल्लाह, हमें याद रखना चाहिए कि हमने अल्लाह के फ़ैसले पर एतराज़ किया है। ये बहुत ही कहना चाहिए कि ऐसा गुनाह है जिसमें उम्मत का बहुत बड़ा तबका मुलव्विस है और फिर उसको ये भी मालूम नहीं कि मैं कितना बड़ा गुनाह कर रहा हूँ। तो कुरान पाक के जो अहकाम हैं वो हैं ही इसलिए कि इनकी रोशनी में हम अपना कदम कदम पर मुहासबा करते रहें
کہ جن اقوام سابقہ کا قرآن تذکرہ فرما رہا ہے اور ان کی جن برائیوں اور عیوب کو واضح فرما رہا ہے، کہیں اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے اس کا کوئی حصہ ہم میں تو موجود نہیں ہے، یہ دیکھنا ہے۔ فرمایا اہل ایمان سے کہ ان کا حسد ان کو لے ڈوبے گا، ان کی یہ تمنا ان کو لے ڈوبے گی۔ تمہارا کام یہ ہے کہ تمہیں اللہ نے ایمان عطا فرمایا، فعفو وصفو، سو تم ان کو معاف کر دو، درگزر کرو، حتی یاتی اللہ بامری، یہاں تک کہ اللہ اپنا حکم لے آئے گا، آگے اللہ کے مزید احکامات آنے والے ہیں۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ ہر چیز پر پوری قدرت رکھتا ہے۔ واقم الصلاۃ واتو الزکاۃ، اب تمہیں کیا کرنا ہے اہل ایمان؟ تم نماز قائم کرتے رہو، زکوٰۃ ادا کرتے رہو۔ وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند اللہ، تم اپنے آپ کے لیے جس بھی خیر کو، جس بھی بھلائی کو آگے بھیج دو گے، اسے اللہ کے ہاں موجود پائے گے۔ یہ الحمدللہ ایک مومن کا ایمان ہوتا ہے، اور ایسا ہی ایمان ہونا چاہیے کہ ہمارا کوئی خیر، کوئی نیکی، اور ٹھیک اسی طرح کوئی شر اور کوئی گناہ ایسا نہیں ہے جو اللہ کی بارگاہ میں جا کے جمع نہ ہو جاتا ہوں۔ ایک پیسہ بھی اگر کسی خیر میں خرچ کیا گیا، وہ پیسہ بھی الحمدللہ جمع ہے اللہ کے پاس، اور اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے اگر کسی کے ساتھ اپنی نگاہوں کی خیانت بھی کیا ہے، وہ بھی وہاں جمع ہے۔ اور فرمایا کہ جب تم وہاں پہنچو گے، بات یہاں تو ختم نہیں ہو رہی ہے، زندگی کے لمحات ختم ہوں گے، اور اس کے بعد موت اور برزخ اور حشر کے میدان میں جب تمہاری حاضری ہوگی، تو وہاں پر تم سب کا سب، جو کچھ تم نے آگے بھیجا، سب کا سب اپنے رب کی بارگاہ میں موجود پاؤ گے۔ ان اللہ بما تعملون بصیر، اور خیال رکھنا کہ جس اللہ کی تم بندگی کرتے ہو، وہ اللہ ایسی عظمتوں والا، ایسی شان والا ہے کہ تمہارے سارے اعمال کو خود دیکھ رہا ہے۔ اب یہود و نصارہ کا ایک باطل دعویٰ کہ حق کو تسلیم نہیں کرنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لانا، اور اس کے بعد کھوکھلا دعویٰ کرنا کہ وقالوا لن يدخل الجنة الا من كان يهودا او نصارى، نہیں نہیں کوئی جنت میں داخل نہیں ہوگا سوائے اس کے جو یہودی ہو یا نصارہ۔ یہاں پر یہ سمجھ لیں کہ یہود کا اپنا الگ دعویٰ تھا کہ جنت میں داخل بس صرف یہودی ہونا ضروری ہے، اور نصارہ کا اپنا الگ دعویٰ تھا، یہ ملا جلا دعویٰ نہیں ہے۔ یعنی یہ اس بات کی ہاک لگا رہے ہیں کہ بس جنت میں صرف یہودی داخل ہوں گے، وہ نصارہ جو ہیں وہ اس بات پر چیخ رہے ہیں کہ نہیں جنت میں داخل ہونا، صرف نصارہ داخل ہوں گے۔ فرمایا تلک امانیہم، رب نے فرمایا یہ ان کی صرف آرزویں ہیں، ان کے باطل خیالات ہیں۔ قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین، آپ فرمائیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ تم اپنے اس دعوے پر دلیل پیش کرو اگر تم سچے ہو، اگر تم جو کچھ کہہ رہے ہو۔ یہاں پر یہ بات خیال رہے کہ اس سے مراد یہ ہے کہ انہوں نے یہ سمجھا کہ ایمان اور عمل، جس کا نام اسلام ہے، جس کا نام اسلام ہے، جس کا نام فرما برداری ہے، وہ معاذ اللہ کوئی چیز ہی نہیں ہے۔ قومیت کا نام جو ہے وہ جنت میں داخل ہونے کے لیے کافی ہوگا۔ ایک آدمی اپنا نام یہودی رکھ لے، یا وہ یہودی خاندان میں پیدا ہو جائے، یا وہ حکومت کے ریکارڈ میں اس کا اندراج ہو جائے، بھی کیا ہے مذہب، کیا ہے یہودی، بس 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 کافی ہو گیا، اس نے یہ یہودی ہے نا، یہ چونکہ یہودی ہے اس لیے جنت میں داخل ہوگا۔ آپ سے بھی میں بہت واضح طور پر کہتا ہوں کہ صرف نام کا مسلمان ہونا کسی طرح بھی کافی نہیں ہے۔ مسلمان اس کو کہتے ہیں جو ایمان اور عمل صالح، ان دو چیزوں کا مجموعہ ہوتا ہے۔ خوب یاد رکھیں، ایمان اور عمل صالح، ان دو چیزوں کے مجموعے کا نام مسلمان ہے۔ صرف نام مسلمان رکھ لینا، یا رجسٹر میں ہمارا اندراج ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہو جائے، یہ کافی نہیں ہے۔ ہمیں اپنے عقیدے سے اور اپنے اعمال سے یہ ثابت کرنا ہوگا کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ، ہم نے اللہ کی فرما برداری اختیار۔ اسی لیے اگلی آیت میں فرمایا، پوری یعنی وضاحت فرما دی، بلا من اسلم وجہہ للہ وہو محسن، کیوں نہیں جس کسی نے
झुका दिया अपना चेहरा अल्लाह के आगे, वह वह मोहसिन, और वो नेकियों पर कायम हो। अल्लाह के आगे चेहरा झुका दिया यानी अल्लाह के भेजे हुए दीन को और अल्लाह के आए हुए सारे अंबिया को उसने तस्लीम किया। तुम जनाब मूसा पर ईमान रखते हो और आखिरी नबी का इनकार करते हो। नसारा जनाब ईसा पर ईमान लाते हैं, जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार करते हैं। फरमाया यूँ नहीं होगा, अल्लाह के आगे झुक जाने का माना ये है कि अल्लाह ने जिन जिन को मकाम नबूवत और रिसालत पर फायज फरमाया है उन सब को तुम्हें अल्लाह का रसूल मानना होगा। वह वह मोहसिन, और वो नेकी करने वाला हो। यहाँ नेकी की तफसीर में हमारे मुफस्सरीन फरमाते हैं यहाँ नेकी के माना ये है, नेकी किसको कहते हैं, नेकी की डेफिनेशन उसकी तारीफ जो है वो है अल्लाह का हुक्म और उसके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के मुताबिक उस पर अमल करना, ये नेकी है। मसलन मैं आपसे अर्ज़ करूँ, पैसा है, पैसा जो है पैसे को ज़ाय करना नेकी नहीं है बल्कि पैसे का सही इस्तेमाल करना नेकी है। पैसे को सही, मसलन पैसा जब एक मोमिन के जेब से पैसा निकले तो ये किसी इंसान के काम आना चाहिए, और अगर खुदा ना खास्ता इस नोट को आपने आग लगा दी तो नोट तो ज़ाय हो गया ना, पैसा खर्च हो गया, इसको नेकी कहा जाएगा? हरगिज़ नहीं। इसलिए नेकी क्या है, नेकी ये है कि चीज़ सही जगह पर इस्तेमाल हो, और अगर उस चीज़ को सही पर इस्तेमाल ना किया गया आपके पास से खर्च हो जाना काफ़ी नहीं। बस ये मोहसिन का आप नेकी का माना आप समझ गए होंगे इंशाल्लाह कि नेकी जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात के मुताबिक अपनी ज़िंदगी में आमाल का करना, वो नेकी कहलाता है। सिर्फ अमल नेकी नहीं होगा। मैंने इसके पहले कभी आपसे अर्ज़ किया था सजदा, हमारे यहाँ सजदा जो है वो तक़र्रुब इलल्लाह का एक बेहतरीन ज़रिया है, और जितना ज़्यादा बंदा सजदे की हालत में अपने रब से करीब होता है उतना कभी नहीं होता, लेकिन बाज़ औक़ात ऐसे जिसमें सजदा मना किया गया। अब जाहिर है कि सजदा फी नफ्स ही इबादत नहीं है, उस वक्त सजदा इबादत होगा जब अल्लाह के रसूल उसकी इजाज़त देते हैं, और जब वो मना फरमाते तो उससे रुक जाना इबादत होगा। आप समझ गए? ठीक इसी तरह यहाँ मोहसिन के माना ये है कि तुम्हारे अगर नेकियों पर तुम्हें ज़िंदगी गुजारना है तो उसके लिए लाज़मन नबी आखिर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को मानना होगा, उनके इरशादात को मानना होगा, और सबसे बुनियादी बात अपने जिस नबी पर ईमान का दावा करते हो उसके साथ साथ इन पर भी ईमान लाकर इनकी इत्तबा करना ज़रूरी है, इसलिए कि अल्लाह ने इस जदीद शरीयत को भेजकर इसके पहले की कदीम शरीयतों को अल्लाह ने मनसूख कर दिया है, उसको मनसूख मानना पड़ेगा और शरीयत जदीद को तस्लीम करना पड़ेगा, तभी तुम नेकी कहला करने वाले तस्लीम किए जाओगे, उसके बगैर बात नहीं बनेगी। इसलिए फरमाया क्यों नहीं, जिस किसी ने चेहरा झुकाया अपना अल्लाह के आगे और वो नेकियां भी करने वाला हो, फलहु अजरहु इंद रब्बिही, बस उसके लिए उसका अजर उसका बदला उसके रब के पास, वला खौफुल अलैहिम वला हुम यहज़नून, ऐसे लोगों पर ना ही कोई खौफ होगा और ना कोई गम होगा। अल्लाह हमें भी उस मुकद्दस गिरोह में शामिल फरमा ले जिसको अल्लाह ने अपनी इस किताब में ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून का परवाना अता फरमाया है। वसल्लल्लाहु ताला अला खैर खल्क़ी मुहम्मदिन व अला आलिही व असहाबी अजमईन बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन।